पास दही है, 1 प्याली दही है। ये अचार गोश्त का मसाला है जो मैंने बनाया हुआ है। मैं इसमें बता देती हूँ आप आपको क्या क्या शामिल करना है। इस अचार गोश्त मसाले में हम डालेंगे नमक 1/2 टीस्पून, हल्दी 1/2 टीस्पून, धनिया पाउडर 1/2 टीस्पून, सौंफ 1/2 टीस्पून, कलौंजी 1/2 टीस्पून, काली मिर्चें 1/2 टीस्पून, छोटी इलायची और नमक। इन सब मसालों को हम पीस लेंगे। इसमें पिसी हुई मिर्चें भी आप 1/2 टीस्पून ऐड कर दिएगा। ये हमने ले ली है मोटी मिर्चें, इसमें हम मसाला भरेंगे। फिर मैं आपको आगे दिखाती हूँ। अदरक लहसुन का पेस्ट 1 टेबलस्पून, 1 लेमन, ऑयल 1 कप, ऑयल 1 कप बनाने के लिए सबसे पहले हम इसमें ऑयल शामिल करेंगे। ऑयल को हमारा गर्म हो गया है। अब सबसे पहले हम इसमें अदरक लहसुन चिकन को हम गोल्डन ब्राउन करेंगे। अच्छे से इसको फ्राई करेंगे। अब इसमें हम दही शामिल करेंगे। इसकी मैं भुनाई कर दूँ अच्छे से। ये हमारी भुनाई हो चुकी है। ये हमारी भुनाई हो गई। अब हम इसमें ये जो मसाला भरी मिर्चें हैं ये शामिल